फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग ये सकाळ हो जाइए आउट ये सान जेज आसिक बसिकी कथा होती। वर्तमान पूजा पाई फूल आसी जाइए ठाकुर पूजा हम पूजा हो जाइए भगवान को सब सकाଳେ भगवान को पूजा कले मन शांति आसे पीसफुल लगे आ दिनटा भी भलरे जाए। जय जगन्नाथ। एबे टिके मॉर्निंग रे एटा खाई दउची पोमीग्रेनेट। बापा आनी कौन समोसा आउ एथिरे अछि इडली बरा हम ब्रेकफास्ट पाई एबे एबे टिके ब्रेकफास्ट कर दउ। हाय फ्रेंड्स आज ही जाइए हमर अंडा तरकारी आउ आउ साग भी है कम देखिए ये कौन हो बेल सीझा हो पणा हम 4टा केते सुंदर पवन हो फ्रेंड्स आपण मैंने एंजॉय करंतु आउ टिके सब्सक्राइब कर दियंतु प्लीज। आउ रोड रे गाड़ी जाउची सेटा हला हमर मेन रोड। फ्रेंड्स आप मैंने देख पारे ये मम्मी बस पेपर पढ़ुँ मम्मी पेपर पढ़ु हाँ पढ़ भल भल। फ्रेंड्स कंचा लंका खाइबे कि आपण माने गाइज आप मैंने देखिपारे केमती वर्षा उठे किंतु वर्षा होनी। एबे टाइम केते टाइम केते मन पड़ुनी गाइज 5:45 है आउ किसी समय भितर संध्या हो आकाश रे घोर बादल आउ बादल आपण मैंने देखिपारे गोटे जिनस को सब देखिले आप मैंने बोरिंग से मुझे समाप्त कर। हाय फ्रेंड्स मुझे कहली कि मुझे अपलोड कर प्रीवियस वीडियोटा ओम कह मो वीडियो को आई अपलोड कल किए जदि मत आसिकी मारी मुरी पकेब कि मारदेव मुझे कौन पाई मारे तू कौन किसी भूल कर ना मुझे भूल करूनी किंतु एपटू गाए से एपटू गाए मुझे भूल करनी किंतु किंतु जदि वीडियो क्या पसंद न आसला मत किए आसी मारिदेवे ये कौन कौन कहूँ कह कहबी बाबा तुम देखिले मत मारी पकेब तो मत मारिकी मत तकारी खाईदेव है।